ओके। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गिफ्ट हाउस। आज हम आपको कैनवुड के 2024 के जो मॉडल्स हैं ग्लास डोर में सिंपल और इन्वर्टर के फंक्शन, इसके स्पेसिफिकेशन और उनके फीचर्स के बारे में बताएंगे। सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें। और अगर आप ये वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत सारी चीज़ें, आपकी क्वेश्चन, आपकी जो इन्फॉर्मेशन आप लेना चाहते हैं, या कोई भी आप फ्रिज जब बाय करते हैं तो जो फ्रिज आप लेते हैं अगर चीज़ें देखते हैं तो वो आपके हर क्वेश्चन का आपको ऑलमोस्ट इंशाल्लाह हम आपको इसमें आंसर करेंगे। आए सबसे पहले जब शुरू करते हैं, आपको इसमें जो सबसे पहले कैनवुड का जो सबसे बड़ा साइज़ आता है, इसकी 18 क्यूबिक इसकी कैपेसिटी है। इसका मॉडल है कैनवुड का जो सबसे बड़ा साइज़ है वो 26,657 इसका साइज़ है। इसके अंदर आगे 4 मॉडल्स आते हैं। उसमें ये होता है कि सबसे पहले इसकी ये सिंपल आती है, VCM सीट के अंदर आती है, जो इसकी जो न्यू क्लासिक सीरीज़ के नाम से है, न्यू क्लासिक प्लस सीरीज़ है। सेकंड इसकी जो सीरीज़ आ जाती है वो इन्वर्टर सीरीज़ में आ जाती है, ठीक है। 26,657 GD इन्वर्टर के नाम से इसका मॉडल है। फिर इसके बाद इसकी जो तीसरी वाली सीरीज़ आती है वो सिंपल ग्लास डोर में आती है, 26,657 GD सिंपल में आती है। फिर इसके बाद इनकी फोर्थ जो सीरीज़ है 26,657 इन्वर्टर सीरीज़ के अंदर है। कैनवुड का जो 26,657 मॉडल है, इसके अंदर 4 सीरीज़ आपको मिलेंगी। एक VCM सीरीज़ मिलेगी, ग्लास डोर सीरीज़ मिलेगी, फिर ग्लास डोर इन्वर्टर मिलेगी और VCM इन्वर्टर मिलेगी। जो इनकी जो सबसे पहले जो VCM सीरीज़ है, ठीक है, जो कैनवुड का आप कोई भी फ्रिज बाय करते हैं, कैनवुड के फ्रिज के अंदर जो बेसिक सबसे पहले आपको इसके अंदर उन्होंने जो इसके फंक्शन है, इसके अंदर इन्होंने ये मेडिसिन का बॉक्स सेपरेट दिया हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद इसकी ये जो गैस किट है, ये डिटैचेबल है, ये उतार के आप 2-3 महीने 4 महीने के बाद इसमें आप दोबारा धो के दोबारा फिट कर सकते हैं। फिर इसके इन्होंने फ्रीज़र के पार्ट के अंदर इन्होंने ये कूल बैंक की बॉटल्स दी हुई है। कूल बैंक की बॉटल, इसका ये सिस्टम है कि अगर आपकी 36 घंटे तक लाइट नहीं आती तो ये आपकी चीज़ें नहीं खराब होने देगा। फिर इसके फ्रीज़र में उन्होंने LED लैंप दिया हुआ है। आप देख सकते हैं कि बहुत सारी रेफ्रिजरेटर के फ्रीज़र बॉक्स के अंदर LED लाइट नहीं होती, इसके फ्रीज़र के कंपार्टमेंट बॉक्स है। फिर इसके अंदर उन्होंने वो सामने इसके अंदर ये रैपिड कूलिंग का सिस्टम दिया हुआ है कि अगर नीचे आप कूलिंग ज़्यादा चाहते हैं तो ये ऑटोमेटिकली नीचे कूलिंग, ऊपर की कूलिंग नीचे ट्रांसफ़र करेगा। फिर इसके अंदर इन्होंने ये बॉटल हैंगलर की ऑप्शन दी हुई है। और ये नीचे जो इन्होंने ये वेजिटेबल ड्राई बॉक्स दिया है, इसमें अगर आपने कोई भी ऐसी चीज़ें जो ठंडी नहीं रखनी आप इसमें रख सकते हैं। और इसके अंदर ये जो ये वाला इनका मॉडल है, ये LVS सीरीज़ के अंदर आता है, जो 170 वोल्टेज के अंदर भी आपका ये वाला मॉडल वर्किंग करेगा। इसके बाद इसका जो नेक्स्ट है, इसके अंदर आ जाता है जी ये एनर्जी एफिशिएंट है। ये 35% इंच का ये जो न्यू VCM सीरीज है, जो सिंपल फ्रिज जिसको हम कहते हैं, जो इन्वर्टर नहीं है, वो इसका 35% एनर्जी एफिशिएंट है। सेकंड इसके अंदर जैसे कि आपको बताया कि कूल बैंक बॉटल की इन्होंने ऑप्शन दी हुई है। तीसरा इसका जो ये गैसकेट है, ये एंटी बैक्टीरियल होती है, डिटैचेबल होती है, इसको आप गर्म पानी से धो के लगा सकते हैं। और इसके अंदर उन्होंने इसकी जो अंदर से कॉइल्स है वो कॉपर के अंदर है। और इसके अंदर उन्होंने R600 गैस यूज़ की हुई है, जो कि इको फ्रेंडली होती है, जो कि आपको आपकी ओजोन लेयर को डैमेज नहीं करती, इको फ्रेंडली। इसके अंदर कैनवुड के कोई भी आप मॉडल लेंगे उसके अंदर आपको R600 रेफ्रिजरेंट गैस मिलेगी। इसके बाद जो इसकी नेक्स्ट सीरीज आ जाती है, इसके अंदर ये आ जाती है जी, इसके अंदर आपके ये ग्लास डोर इन्वर्टर के अंदर है। इसमें बेसिक सारी चीज़ें वही आपको मिलेंगी। इसके अंदर इन्होंने ये कूल बैंक बॉटल, इसका जो LED लैंप है, वो नीचे फैन बॉक्स लगा हुआ है, और इसके नीचे ये वाटर हैंगलर है, और इसके नीचे ये जो वेजिटेबल ड्राई बॉक्स है। सारे फंक्शंस वही हैं, लेकिन ये ग्लास डोर इन्वर्टर सीरीज के अंदर आता है। इसके अंदर आगे आपको 2 कलर मिलेंगे, एक इसमें रेड कलर आता है और एक इसमें मिरर कलर आता है। ये इनका ग्लास डोर, और ये एनर्जी एफिशिएंट 60% है। जो आप दूसरा फ्रिज देखते हैं उसके अंदर वो 35% एनर्जी एफिशिएंट है। ये वाला जो इसका मॉडल है इन्वर्टर सीरीज है, ये 60% एनर्जी एफिशिएंट। इसके बाद जो इसकी तीसरी सीरीज आ जाती है, तीसरी सीरीज के अंदर ये वाला जो इसका मॉडल है, ये सिंपल ग्लास डोर LVS मॉडल में आता है। इसके सारे फंक्शंस वही LVS वाले, ये 170 वोल्टेज पे चलता है, 35% एनर्जी एफिशिएंट, और बाकी फीचर इसके सेम वही हैं जो जैसे कि आप बाकी फ्रिज में देखते हैं। और उसके बाद आप इसकी जो लास्ट सीरीज आती है वो जो VCM इन्वर्टर आती है। जैसे कि आपने देखा था कि ये इसकी जो इन्वर्टर ग्लास डोर के जो स्पेसिफिकेशन है, सेम आपको VCM इन्वर्टर के भी आपको वही मिलेंगे। कैनवुड का कोई भी रेफ्रिजरेटर आप ले लेते हैं, उसकी आपको 12 साल कंप्रेसर की वारंटी मिलेगी, 1 साल उसके पार्ट्स की वारंटी मिलेगी। और इसके अंदर जो इनके प्राइसेज हैं, इनके प्राइसेस के लिए आपको हमारी वेबसाइट चेक करनी पड़ेगी, www.bgs.com.pk। अगर आप इनके एक्यूरेटेड प्राइसेस लेना चाहते हैं तो उस पर आप हमारी ये वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। आए इसकी जो नेक्स्ट सीरीज है उसके अंदर हम आपको गाइड करते हैं। जो इसका सेकंड मॉडल है, सेकंड जो इससे छोटे वाला साइज है, उसका मॉडल पे आपको इसके बाद गाइड करते हैं।
इसके बाद जो इसका नेक्स्ट मॉडल है ये 25,557 के अंदर आता है। सेम वही सारी स्पेसिफिकेशन, सारे फीचर्स इन्वर्टर सीरीज के अंदर है। इसके अंदर भी आपको 4 मॉडल्स मिलेंगे, ठीक है। इसमें आपको सिंपल ग्लास डोर मिलेगा, ठीक है। ग्लास डोर में इन्वर्टर मॉडल मिलेगा, इसमें आपको वीसीएम मिलेगा और वीसीएम इन्वर्टर मिलेगा। सारे स्पेसिफिकेशंस वही हैं इन्वर्टर के अंदर कि ये 60% एनर्जी एफिशिएंट है। ये इन्वर्टर में और सिंपल फ्रिज के अंदर जो मेजर डिफरेंस है कि इन्वर्टर आपका फ्रिज 110 वोल्टेज पे वर्किंग करता है और जो आपका सिंपल वाला फ्रिज है वो 170 वोल्टेज के ऊपर वर्किंग करता है। ये दो बेसिक फीचर्स हैं। और ये जो इन्वर्टर है ये आपका 60% एनर्जी एफिशिएंट है और जो सिंपल वाला फ्रिज है आपका वो 35% एनर्जी एफिशिएंट है। ये दो बेसिक ऐसे फीचर्स हैं जो डिफरेंशिएट कर रहे होते हैं सिंपल फ्रिज में और इन्वर्टर फ्रिज के अंदर। बहुत सारे, क्योंकि जैसे आजकल आपको भी पता है कि इन्वर्टर की डिमांड बहुत ज्यादा है, तो इसलिए बहुत सारे लोगों का ट्रेंड है, जो रुझान है या जो उनके जो इंटरेस्ट है वो इन्वर्टर के अंदर वर्किंग करते हैं। इन्वर्टर के अंदर आपको 2 मॉडल्स मिलेंगे, 2 कलर्स मिलेंगे इस मॉडल के अंदर। एक इसमें रेड कलर है और एक इसके अंदर आपका ये मिरर के अंदर ये वाला मॉडल है। इसी तरह इसके अंदर आपको रिमेनिंग 3 मॉडल्स मिलेंगे। इसमें एक आपको वीसीएम साइज मिलेगा, इसी में 25,557 के अंदर आपको वीसीएम फ्रिज मिल जाएगा। उसके बाद सेकंड जो इसके अंदर आ जाता है ग्लास डोर मिल जाएगा, इसी में 25,557 में ग्लास डोर मॉडल होता है। फिर इसके बाद ये जो तीसरा वाला मॉडल आपने देखा है 25,557 में ग्लास डोर में इन्वर्टर, जिसमें आपने 2 कलर देखे हैं, ये 2 मॉडल मिल जाएंगे। और इसके बाद जो इसके जो लास्ट वाला 4th मॉडल है वो 25,557 वीसीएम इन्वर्टर मिलेगा, जैसे हमने आपको बड़े वाले मॉडल में दिखाया था। ये सारे जो मेजर जो इसके अंदर ये आ जाता है 16 क्यूबिक इसकी कैपेसिटी है। ये इसकी जो लीटर्स में अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो इसकी 400 लीटर इसके फ्रिज के पार्ट की जो कैपेसिटी है वो 400 लीटर के अंदर आती है। ये जो 25,557 है ये आपका 400 लीटर में मिलेगा आपको। और जो इससे बड़ा, जैसे कि आपको पहले दिखाया है 26,657 है, वो आपको 480 लीटर की कैपेसिटी में फ्रिज मिलेगा। इन दोनों का कंपार्ट का जो कैपेसिटी है वो 480 है। और इसके बाद जो इसकी जो नेक्स्ट मॉडल है उसके बारे में हम आपको दिखाते हैं। तो इसका जो दूसरे वाला मॉडल है वो ये वाला मॉडल आ जाता है 24,457। ये इसका जो आ जाता है ये इनका 14 क्यूबिक की कैपेसिटी के अंदर है। इसकी जो कैपेसिटी है रेफ्रिजरेटर के, फ्रिज और फ्रीजर के कंपार्ट की, इसके अंदर आपको ये 320 लीटर की कैपेसिटी में मिलेगा। इसी तरह इसमें भी आपको 4 मॉडल्स मिलेंगे। जैसे कि सबसे पहले इसके अंदर जो ये वीसीएम है आपने मॉडल देखा है, ये इनका वीसीएम मॉडल है। अच्छा, ये जो 24,457 मॉडल है और जैसे कि आपने 25,500 और 26,600 में, इनमें सिर्फ एक मेजर डिफरेंस है कि इसमें आपको फैन बॉक्स नहीं मिलेगा, कि जो क्योंकि इसका फ्रिज का पार्ट छोटा होता है तो इस वजह से कंपनी इसके अंदर फैन बॉक्स का सिस्टम ऐड नहीं कर रही। बाकी जो इसके बड़े वाले मॉडल है 25,557 और 26,657 उसके अंदर आपको फैन बॉक्स मिलेगा। बाकी इसमें जो आ जाता है ये इनका वीसीएम के अंदर मॉडल आ जाता है, ठीक है। ये एक वीसीएम के अंदर ये एलवीएस सीरीज है। ये 170 वोल्टेज पे वर्किंग करता है, 35% एनर्जी एफिशिएंट है। और इसमें उन्होंने कूल बैंक का सिस्टम वही जैसे कि आपको बाकी बताया कि इसमें कूल बैंक का उन्होंने ये मतलब ये बोतल दी हुई है, ये आपका फ्रीजर के अंदर फिक्स हो जाता है। और सेकंड इसके अंदर जो आ जाता है इसकी ये फ्रीजर के अंदर एलईडी लैंप दिया हुआ है। बाकी इसमें फंक्शन सारे वही हैं कि इसके अंदर आप ये मेडिसिन का बॉक्स उन्होंने सेपरेट दिया है, ये गैस के लिए इसके डिटैचेबल है और ये एंटी बैक्टीरियल होती है। और इसके जो नीचे उन्होंने वेजिटेबल ड्राई बॉक्स दिया हुआ है कि अगर आपने इसमें कोई भी वेजिटेबल ऐसी रखनी है जो कि आप इसको आप ठंडा नहीं करना चाहते तो आप इसमें रख के कर सकते हैं। इसके बाद जो इसकी ये नेक्स्ट सीरीज आ जाती है ये ग्लास डोर में आ जाता है मॉडल। ये इनका ग्लास डोर के अंदर है, सारे स्पेसिफिकेशंस वही हैं, सिर्फ ये मॉडल चेंज है और इसमें उन्होंने ये एलवीएस की सीरीज में चला जाता है ये वाला। इसका मॉडल है 23,457 जीडी और ये जो आपने देखा है इसका मॉडल है 24,457 वीसीएम। इसके बाद जो इसका नेक्स्ट मॉडल आ जाता है ये 24,457 जीडी इन्वर्टर के अंदर ये वाला आपका मॉडल मिलेगा। ये जीडी इन्वर्टर में भी सारे सिस्टम वही हैं कि आपके ये कूल बैंक के अंदर उन्होंने बोतल दी है, फ्रीजर में एलईडी लैंप है, सारे स्पेसिफिकेशन वही हैं, लेकिन इसका जो कंप्रेसर है वो 60% एनर्जी एफिशिएंट होगा और ये 110 वोल्टेज पे भी आपका फ्रिज वर्किंग करेगा। जो मेजर डिफरेंस जैसे आपको पहले बताया कि आपका जो सिंपल फ्रिज और इन्वर्टर फ्रिज में जो मेजर 2 चीजों का डिफरेंस है, एक तो कलर्स का तो डिफरेंस मिलेगा ही मिलेगा और सेकंड जो आ जाता है कि एक इसके अंदर वोल्टेज का फर्क है और इसकी जो एनर्जी एफिशिएंसी की रेशियो है वो 60% और 35% है। और जैसा कि इनके जो करंट के अंदर होता है, जैसे कि वो अगर लेट्स सपोज अगर एक फ्रिज का कंप्रेसर है अगर 100 वाट का है और इन्वर्टर का आपका 50% उससे कम हो जाएगा। अगर वो 50 वाट का इन्वर्टर का होगा, सिंपल फ्रिज का कंप्रेसर 100 वाट का, जिसकी वजह से ये जो इसकी एनर्जी एफिशिएंसी की रेशियो होती है ये फर्क पड़ जाता है इसके अंदर। इसके बाद जो इसकी अगली सीरीज आ जाती है ये
24,457 के अंदर आपको ये इसकी VCM इन्वर्टर सीरीज मिलेगी। सारे स्पेसिफिकेशन आपको इसमें सेम वही मिलेंगे, हर चीज वही है, सिर्फ इसका मॉडल जो है 24,457 VCM इन्वर्टर के अंदर आज मिलेगा। इसमें आपको ब्लू कलर मिलेगा और ये जो इन्वर्टर सीरीज इनकी आती है ग्लास डोर में, इसमें 2 कलर है, रेड एंड मिरर कलर होंगे। फिर जो इनका जो ये ग्लास डोर मॉडल है LVS के अंदर है, इसके अंदर आपको 3 कलर मिलेंगे। इसमें एक ब्लैक कलर मिलेगा, इसमें एक गोल्डन कलर आता है और एक इसके अंदर मेहरून कलर मिलेगा। इसके बाद जो इसकी जो VCM सीरीज होती है, कैनवुड का कोई भी मॉडल देखेंगे VCM के अंदर आपको ये सिल्वर कलर है, एक इसमें गोल्डन कलर अवेलेबल होता है और उसके अलावा जो इसका जो थर्ड वन कलर है वो इसके अंदर उन्होंने ग्रे कलर दिया हुआ। 3 कलर इसके अंदर आपको मिलेंगे। VCM इन्वर्टर VCM के अंदर आपको 3 कलर्स अवेलेबल होते हैं। कंपनी ने इसके 3 कलर्स बनाए हैं। इसी तरह जैसे आपने ये बड़े वाले मॉडल्स देखे हैं 25,557 और 26,657, इसके अंदर भी कलर की वेरिएशन इसी तरह डिफरेंट है कि अगर ये वाला गोल्डन कलर है तो इसमें आपको सिल्वर कलर और ग्रे कलर भी मिलेगा। अगर ये इन्वर्टर में आ जाता है तो इन्वर्टर के अंदर आपको ये मैरून कलर और सेकंड इसका जो मॉडल है वो कलर है वो मिरर कलर मिलेगा। इसी तरह ये जो ग्लास डोर है 26,657, जैसे कि शुरू में आपको बताया है, इसके अंदर आपको गोल्डन कलर है, इसके अलावा ब्लैक एंड मैरून, इसमें टोटल 3 कलर मिलेंगे। और इसके अंदर जो लास्ट इनकी VCM इन्वर्टर आ जाती है, इसके अंदर आपको एक ही कलर इसके अंदर मिलेगा। अब आ जाती है इनके प्राइस के ऊपर, जैसे कि 26,657 जो मॉडल है उसकी जो रिटेल प्राइस है वो 1,18,000 रुपये है। ठीक है, इसके अंदर हम आपको जो भी हमारी वीडियो के थ्रू हमारी शॉप पे विजिट करता है उसके अंदर हम 15,000 रुपये डिस्काउंट करेंगे। जैसे कि ये 26,657 मॉडल है, ये जो इसका सबसे फुल साइज है 18 क्यूबिक कैपेसिटी के अंदर 480 लीटर इसकी कैपेसिटी का साइज है, ये 1,18,000 रुपया है। इसी तरह जो इसी में आ जाता है इसका ग्लास डोर आता है उसकी 1,26,000 रुपया है। और इसके बाद जो इसका ये जो इन्वर्टर सीरीज आ जाती है ये ग्लास डोर में, उसकी प्राइस 1,42,000 रुपया है। और ये जो इसका VCM इसकी 1,27,000 रुपया है। अगर आप हमारी इस वीडियो के थ्रू हमारी शॉप पर विजिट करते हैं तो इसमें हम आपको 15,000 रुपया डिस्काउंट करेंगे। और ये जो सारे इसके लार्ज साइज हैं ये 1 लाख प्लस की रेंज में चले जाते हैं। इसके बाद जो इसकी जो सेकंड वाले मॉडल्स हैं उसमें आपको जैसे कि ये 25,557 है, ठीक है, इसकी 1,33,000 रुपया प्राइस है। और इसके बाद ये भी 1 लाख से नीचे शुरू होते हैं क्योंकि ये इनका हाई एंड मॉडल इन्वर्टर लगा हुआ है, इसमें ग्लास डोर और VCM के प्राइस से कम हो गए। सेकंड जो इसके बाद इसका जो 24,457 मॉडल है, ठीक है, ये वाला जो मॉडल है ये आपका 80,000 82 83,000 से स्टार्टिंग होता है। ठीक है, इसका जो इसमें फिर ये इनका जो VCM है फिर इसी तरह इसकी ग्लास डोर की प्राइस से ज़्यादा हो गई। फिर इसके बाद इसका ये जो इन्वर्टर आ जाता है वो इससे महंगा हो जाता है और VCM इन्वर्टर जो आपका ग्लास डोर इन्वर्टर से कम होगा। इसकी प्राइस 1,07,000 रुपया है VCM इन्वर्टर की, और ग्लास डोर की मॉडल की प्राइस है 1,15,000 रुपया और इसकी प्राइस है 1,09,000 रुपया। ये जो इनका जो 14 क्यूबिक का 24,457 मॉडल है ये 82 83,000 से स्टार्टिंग होता है और ये मैक्सिमम 1 लाख 1 2 3 तक इसकी प्राइस है। इसके अंदर अगर आप हमारी शॉप पे विजिट करते हैं तो इसमें आपको जो भी प्राइस लगी इसमें हम आपको इस वीडियो के थ्रू जो हमारी इस वीडियो देखेगा और उसको हम आपको इसमें 15,000 रुपये इसमें आपको डिस्काउंट देंगे। जैसा कि व्यूअर्स हमने आज आपको कैनवुड के 2024 के जो मॉडल्स है 24,457 है, 25,557 है और जो इनका लार्ज साइज है 26,657 मॉडल, इसके बारे में बताया। इसके अलावा इसके जो 2 मॉडल्स और छोटे साइज में होते हैं लेकिन उसकी मार्केट में डिमांड बहुत कम है, उसके अंदर एक इनका मॉडल आता है 23,357 मॉडल आता है और एक इनका मॉडल 22,257 है। अगर आप इन सारे मॉडल्स की कोई भी मॉडल अगर आप बाय करना चाहते हैं तो हमारी जो वेबसाइट है www.bgs.com.pk और हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है 03211816 इस नंबर पे आप कांटेक्ट करें। आप हमें कमेंट करें, अगर आपका कोई क्यूरी है तो हम उसमें आपको रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेटिव लगी है तो हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें और भाई को दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़। Okay.